तो गाइस मार्केट में अभी आया है एक और नया चीज़। मार्केट में है यूबॉन की तरफ से क्लासिक वायर्ड कीबोर्ड, जो ये वायरलेस नहीं है, वायर चीज़ के अंदर मिलेगी आपको देखने को। और 6 मंथ वारंटी के अंदर आता है। रुपये का फ़ोन मिल जाएगा। USB चैनल कीबोर्ड, ये सभी फीचर आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। बात करें MRP का छपी हुई है इसके अंदर 1199 रुपये MRP छपी हुई है इसके अंदर। मॉडल नंबर दे रखा है इसके अंदर KW1300 क्लासिक वायर्ड कीबोर्ड। ठीक है, लेट्स इसको हम प्रॉन बॉक्स करते हैं, देखते हैं कैसा इन्होंने बना रखा है कंपनी वालों ने। ज़्यादा कुछ तो इसका होता नहीं देखने को। 2-3 चीज़ें हैं मेन मैं आपको दिखा दूंगा। और बॉक्स में कोई भी यूजर मैनुअल वगैरह की चीज़ें कुछ भी इसके अंदर आपको देखने को। बैक साइड में आपको इस तरह से आपको इसको मिल जाएगा। ये दो आपको मिलते हैं यहाँ पे। इसको स्टैंड ऊपर इसकी जो हाइट है एडजस्ट करने के लिए ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है, जबकि ये इतना अच्छा काम नहीं कर रहा है ये वाला। तो क्वालिटी भी सबसे कुछ मिलती है। नट्स वगैरह आपको फिटिंग यहाँ पे इसको देखने को मिल जाएगी आपके अंदर। यहाँ पे भी आपको कुछ चीज़ मिल जाएगा मेड इन इंडिया, लेकिन जबकि होता नहीं है ये। और ये आपका USB 2.0 इसके अंदर मिल जाएगा। वायर मिल जाएगी आपको 1 मीटर के आसपास। तो बढ़िया चीज़ उन्होंने करी है। वैसे अभी अगर अपना मैं आपको लॉजिटेक का कीबोर्ड दिखाऊँ तो लॉजिटेक में क्या होता है, यहाँ पे आपको ये मिलती है क्लैडिंग, जिसके चक्कर में इसके अंदर डस्ट बहुत होती है। अगर आपको दिखाऊँ मैं, देख रहे हो आप, तो बहुत इसके अंदर होती है, जो कि प्रॉब्लम आपको इसके अंदर फेस नहीं करने मिलेगी। क्योंकि यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि नीचे क्लैडिंग नहीं दे रखी। मतलब जो भी डस्ट वगैरह हो गया, अभी इजली फूक मार के या कोई कपड़े से इसको गिरा कर देना, साफ मस्त रहेगा बिल्कुल। लाइटिंग के सोच रहे होगा इसके नीचे लाइटिंग वगैरह हो गई, तो लाइटिंग वगैरह कुछ नहीं इसके अंदर। नॉर्मल इसमें ऊपर जो ये आपको कैप्स अनलॉक और ऑफ के ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको रुपये वाला सिंबल मिल जाता है देखने को। और फिलहाल और इसमें ऐसा कोई एक्स्ट्रा चीज़ नहीं दे रखी इसके अंदर। बैच नंबर दे रखा है इसके अंदर, वो देख पाओगे आप। देखो आपको बैच नंबर 2021। तो फुल आपको ये मिलती है। यहाँ पे आपको ब्रांडिंग मिल जाएगी यूबॉन की कीबोर्ड के ऊपर, जो कि अच्छा लग रहा है, बट ना हो तो ज़्यादा बढ़िया लगता है। और बस यही चीज़ आपको पूरी इसके देखने को मिलती है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए और एक अच्छा कमेंट नीचे कीजिए। अभी कुछ 1200 से 1300 के आसपास सब्सक्राइबर होंगे हमारे। बढ़िया रहेगा 2000 तक अगर खिंच जाते हैं तो। और बाकी आप लोग बताओ, इफ़ यू वांट टू सी एनीथिंग एल्स इन टेक इंडस्ट्री, बहुत सारे प्रोडक्ट्स पड़े हैं, मैं आपको सब दिखा सकता हूँ उसके अंदर। Okay, see you soon. I will see you soon in something else in the next video. Till then, take care and have a great time. Bye bye.